नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ नागमणि वसंतन pyrobazaar.in से। ये हमारा मल्टीपल शॉट्स है वनिता ब्रांड का। 7 शॉट क्रैकलिंग टेल इफेक्ट होगा इसमें। एक बॉक्स का अंदर एक ही पीस है। ये शादी में बारात उसी समय में ये जल सकता है। यानी परेड वो जैसा फंक्शन में बहुत बढ़िया दिखेगा। कम से कम 20 से 30 फुट तक ऊपर जाएंगे। इसमें क्रैकलिंग इफेक्ट होगा, 7 शॉट होगा विद गोल्डन लाइट। ये बहुत बढ़िया, देखने के लिए रात में देखने के लिए बहुत सुंदर लगेगा। सो वो प्रोडक्ट के बारे में आपको जानकारी करना है तो हमारा वेबसाइट विजिट करो pyrobazaar.in। उसमें कैटेगरी देख लेना, मल्टीपल शॉट्स 5 to 500 शॉट्स। थैंक यू।